इसीलिए आपको अभी के अभी ये इंजन नॉकिंग रोकना है। अब और खराब आवाज नहीं, बस स्मूथ राइड्स। इंजन नॉकिंग किसी भी मैकेनिक के लिए सिरदर्द बन सकता है, लेकिन चिंता मत करो, इसे ठीक करना आपके सोच से ज्यादा आसान है। सबसे पहले अपने फ्यूल क्वालिटी चेक करो। खराब पेट्रोल आपके इंजन को खराब कर सकता है। फिर स्पार्क प्लग्स चेक करो। पुराने स्पार्क प्लग्स मिसफायर्स और उस खतरनाक नॉकिंग का कारण बन सकते हैं। और टाइमिंग बेल्ट को मत भूलना, अगर ये सही नहीं है तो आपका इंजन स्मूथली नहीं चलेगा। आखिर में एक अच्छा फ्यूल एडिटिव कमाल कर सकता है। ये इंजन को साफ करता है और इसे बिल्ली के बच्चे की तरह पर्र करता रहता है। तो इंजन नॉकिंग को अलविदा कहो और स्मूथ राइड्स को नमस्ते। हैप्पी फिक्सिंग मैकेनिक्स।